बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम सीख रहे हैं क्लास 5 साइंस। इसके चैप्टर नंबर 6 लाइट एंड साउंड के जो एक्सरसाइज है उसको हम कंप्लीट इस वीडियो में सीखेंगे। ठीक, तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके जाइएगा। इसके अलावा बाकी तमाम वीडियोज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहाँ क्लिक करके वो भी देख सकते हैं। ठीक, तो शुरू करते हैं। आपके पास क्वेश्चन नंबर 1 है, टिक द करेक्ट आंसर। जो सही जवाब है उसके ऊपर आपने टिक कर देना है। ठीक, तो यहाँ पे चार ऑप्शन है दिया हुआ है, इनमें से जो सही है उसके ऊपर आपने सही का निशान लगा देना है। ठीक, पार्ट 1 है, हाउ डज लाइट ट्रेवल इन एयर। तो हाउ डज किस तरह से लाइट रोशनी ट्रेवल सफ़र करती है इन एयर हवा में। तो इसका मतलब क्या हुआ कि रोशनी जो है ना वो हवा में कैसे सफ़र करती है। ठीक, तो इसमें पार्ट 1 है, इन अ सर्कल। जब आप किसी लाइट टॉर्च को ऑन करेंगे तो यकीनी बात है वो बिल्कुल भी सीधा वो सफ़र करेंगे, जो रोशनी है वो सीधा जाएंगे, ना कि इस तरह से सर्कल बना के। इन अ सर्कल कहा है तो सर्कल नहीं होंगे। अलॉन्ग कर्व्ड पाथ, तो इस तरह से लाइन बना के वो सफ़र करेंगे, या अलॉन्ग ए स्ट्रेट लाइन सीधा वो सफ़र करेंगे, या इन डिस्पर्स्ड पाथ या मुंतशिर होके इस तरह से ना आगे सफ़र करेंगे। तो हम जानते ही है कि जब रोशनी एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करती है तो बिल्कुल वो स्ट्रेट लाइन सफ़र करती है, यही है ना। तो पार्ट सी आपका सही आंसर होंगे, इसके ऊपर आपने टिक कर देना है, अलॉन्ग ए स्ट्रेट लाइन। इसके बाद है पार्ट 2, विच ऑब्जेक्ट रिफ्लेक्ट्स मैक्सिमम लाइट। तो कौन सा वाला जो चीज़, यहाँ पे 4 चीज़ें दिया हुआ है, इनमें से कौन सा वाला रिफ्लेक्ट्स मैक्सिमम लाइट, ज़्यादा से ज़्यादा लाइट को वो रिफ्लेक्ट करेंगे, वापस करेंगे, यही है ना। तो पहला है आपके पास वाइट पेपर। क्या ये जो वाइट पेपर है, यकीनी बात है ये भी रिफ्लेक्ट करेंगे। जब आप इसके ऊपर टॉर्च को ऑन करेंगे ना तो यकीनी बात है जो लाइट है वो इसके बाद इसको टकराने के बाद वापस आएंगे, लेकिन कितना मकदार में। कलर पेपर जो कलर किया हुआ है वो पेपर, या मिरर जो आईना है वो आईना, जो यकीनन आप जानते ही है, ब्रिक वॉल या दीवार। तो आप समझ सकते हैं इनमें से सबसे ज़्यादा जो लाइट है ना वो रिफ्लेक्ट कौन करेंगे, मिरर करेंगे, क्योंकि जब आप मिरर के ऊपर जब आप टॉर्च को ऑन करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा मकदार में मैक्सिमम लाइट वो क्या करेंगे, रिफ्लेक्ट करेंगे। ठीक, बाकी भी करते हैं लेकिन इसकी निस्बत जो है ना बाकी कम मकदार में वो रिफ्लेक्ट करेंगे। तो आपके पास आंसर सी सही होंगे, वो क्या है, मिरर। समझ गए। पार्ट 3 है, स्पीड ऑफ साउंड इज मैक्सिमम इन। तो जो साउंड है, आवाज़ है, वो सफ़र करती है यकीनन, तो वो किस में सबसे ज़्यादा सफ़र करती है। समझ गए। तो आवाज़ की जो स्पीड है सबसे ज़्यादा होती है किस में। यहाँ पे 4 ऑप्शन दिया हुआ है। ए मेटल वायर, जो मेटल्स है यानी दहाते हैं, दहाती जो तार है उसमें ज़्यादा मैक्सिमम स्पीड से वो सफ़र करती है, या हवा में मैक्सिमम स्पीड से वो सफ़र करती है, या वाटर में, या वैक्यूम में, खला में। ठीक, तो इनमें से आप जानते ही होंगे कि जो तार है ना, वायर है या दहाते हैं, वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक जगह से दूसरी जगह वो बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ सफ़र करती है। समझ गए साउंड। तो आप इसके लिए चेक भी कर सकते हैं, तजुर्बा भी आप करके देख लीजिएगा। तो जो तारे हैं वहाँ से वो बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करती है। तो मेटल वायर के ऊपर आपने करना है सही का निशान। ठीक, इसके बाद है, फॉर विच ऑफ द फॉलोइंग, कौन सा वाला साउंड, आवाज़ इज कॉल्ड नॉइस। नॉइस कहा जाता है यानी शोर कहा जाता है। ठीक, तो शोर का मतलब आप जानते ही है, जो आपको अच्छा नहीं लगे वो आवाज़ होती है शोर। तो पार्ट 1 है, साउंड ऑफ ए फ्लूट, बांसुरी की जो आवाज़ है उसकी आवाज़। रस्टलिंग ऑफ लीव्स, कुछ जो पत्तों की सरसराहट है ना वो आवाज़ आपको अच्छा नहीं लगती, या इसे शोर कहेंगे। ये इसके बाद है प्रेशर हॉर्न, जो तो यकीनी बात है हॉर्न जो है, जो आप गाड़ियों वगैरह जो मोटरसाइकिल की जो सुनते हैं उनकी जो हॉर्न है वो। या चिरपिंग ऑफ बर्ड्स, जो परिंदों की चहचहाहट है वो नॉइस होंगे या शोर होंगे। तो आप समझ सकते हैं कि जो हॉर्न है वो यकीनन शोर होंगे, तो इसके ऊपर आपने टिक कर देना है। ठीक, इसके बाद है, व्हेन वाटर कम्स इन द वे ऑफ साउंड। तो जब आवाज़ यहाँ से सफ़र करती है ना, ट्रेवलिंग थ्रू एयर, तो एयर के थ्रू वो जब वो सफ़र करती है तो बीच में अगर यहाँ पे वाटर आ जाए तो फिर जो स्पीड है
वो क्या होंगे ये उन्होंने कहा है नीचे। साउंड विल स्टॉप, क्या आवाज़ रुक जाएंगे। साउंड विल स्लो डाउन, क्या आवाज़ की जो रफ्तार है वो कम होंगे। साउंड विल बिकम फास्ट, या आवाज़ की जो रफ्तार है वो तेज़ होंगे। नो इफेक्ट्स ऑन द स्पीड ऑफ साउंड, या स्पीड ऑफ साउंड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेंगे। तो यकीनी बात है, हमने देखा कि जो एयर है उसकी निस्बत वाटर में ज़्यादा तेज़ी के साथ वो आवाज़ सफ़र करती है, यही है ना। तो हम इसे कह सकते हैं कि फास्ट होंगे, साउंड विल बिकम फास्ट होंगे, तेज़ होंगे, जल्दी से वो तेज़ी के साथ सफ़र करेंगे। ठीक, तो आपने टिक कर देना है साउंड विल बिकम फास्ट, जो कि सी दिया हुआ है, तो आपने इसी के ऊपर टिक कर देना है। समझ गए। इसके बाद है आपके पास क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 है राइट शॉर्ट आंसर्स, मुख्तसर जवाबात लिखें। पार्ट 1 है व्हाट इज़ अ ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट। व्हाट इज़ अ क्या है ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट। ट्रांसपेरेंट मतलब आप समझ सकते हैं ट्रांसफ़र होना, एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होना। ऑब्जेक्ट का मतलब कोई भी चीज़, तो कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ से आप आर पार देख सकती हो, उन तमाम चीज़ों को कहा जाता है ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट। तो जहाँ से जो लाइट है ना वो आसानी से गुजर सकती है। जैसे कि अगर आप एक शीशा लेंगे, गिलास लेंगे, तो यकीनी बात है यहाँ से आप टॉर्च को ऑन करेंगे तो उस पार जो है ना वो जो लाइट है वो आपको नज़र आएंगे। और इसी तरह अगर आप दीवार के इस साइड से टॉर्च को ऑन करेंगे तो उस पार आपको वो लाइट नज़र नहीं आएंगे। तो वो तमाम चीज़ें जहाँ से लाइट आसानी से आर पार गुजर सके, उन तमाम चीज़ों को या आप खुद देख सकती हो यकीनन एक जगह से दूसरी जगह या उस बीच में रख के, तो उन तमाम चीज़ों को ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट कहा जाता है। समझ गए। जैसे कि ये शीशा हो गए, हवा जो आप यकीनी बात है आप आर पार देख सकते हैं हवा के, और रोशनी भी एक ऐसी चीज़ है जहाँ से आप आर पार देख सकते हैं। और इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं, इनमें से आपने 3 नाम से यहाँ पे लिखना है। ठीक, तो क्या लिखना है देखते हैं। आंसर में आप लिखेंगे द ऑब्जेक्ट्स, जो चीज़ें है वो जो चीज़ें हैं वो थ्रू विच, जिसके ज़रिए लाइट जो है ना रोशनी कैन पास कंप्लीटली, मुकम्मल तौर पर वो एक जगह से दूसरी जगह गुजर सके या आर पार जा सके, उन तमाम चीज़ों को, उन तमाम ऑब्जेक्ट्स को कहा जाता है ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट। समझ गए। वी कैन सी क्लियरली अक्रॉस देम, यकीनी बात है जब लाइट जाएंगे तो हम भी उसे एक जगह से दूसरी जगह इजीली देख सकते हैं, आर पार हम देख सकते हैं। वी कैन सी हम देख सकते हैं क्लियरली साफ तौर पर, अक्रॉस देम उसके पार। समझ गए। इसमें आप 3 एग्जांपल ले सकते हैं। एयर लिख सकते हैं, लाइट भी एक ऐसी चीज़ है जहाँ से हम आर पार देख सकते हैं और लाइट भी गुजर सकती है। ठीक, एंड वाटर, और जो पानी है यकीनी बात है पानी के आर पार भी आप इजीली देख सकते हैं, लाइट भी गुजर सकती है। और इसी तरह गिलास है वगैरह वगैरह, इनमें से आप 3 नाम लिखेंगे। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 है व्हेन इज योर शेडो, कब आपका साया, द शॉर्टेस्ट, छोटा होंगे बहुत ही छोटा, एंड द लॉन्गेस्ट, और बहुत ही बड़ा होंगे, इन द सनलाइट, सूरज की रोशनी में। समझ गए। तो जो सूरज की रोशनी में आपका साया सबसे छोटा और सबसे बड़ा कब होता है, ये आपने यहाँ पे लिखना है। समझ गए। तो इसके लिए आप देख सकते हैं कि ये जो पेंसिल है उसका साया जो है ना वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो रहे हैं। जब आप इस पेंसिल को लाइट के करीब लाएंगे तो यकीनी बात है उसका साया लार्ज होंगे, बड़ा होंगे। और इसी तरह ये जो पेंसिल है उसको लाइट से अगर आप दूर करेंगे तो उसका जो साया है वो क्या हो रहे हैं, शार्ट हो रहे हैं। यही है ना। तो आप इस तरह से समझ सकते हैं। तो इस तरह आप कह सकते हैं कि जब किसी भी चीज़ का जो फासला है ना वो अगर कम हो तो उसका साया बड़ा होता है। जैसे कि हमने देखा कि उसका जो फासला है अगर कम हुआ हो तो उसका जो इसके ऊपर जो साया होंगे वो बड़ा होंगे, और अगर उसका डिस्टेंस फासला ज़्यादा हो तो क्या होंगे, उसके ऊपर जो साया होंगे वो कम होंगे। ठीक, तो आपने इसी को लिखना है। तो क्या लिखना है वो देखते हैं। तो इसके आंसर में आप लिखेंगे व्हेन ऑब्जेक्ट इज नियरर टू सोर्स। तो जो सोर्स है, जो जरिया है, या जो रोशनी है सनलाइट, या जो टार्च है, या जो भी सोर्स है, जरिया है रोशनी का, उसके करीब आएंगे। तो हमने भी देखा उसके करीब आएंगे तो उसका क्या होंगे, जो शेडो है वो बिगर होंगे। समझ गए। सोर्स ऑफ लाइट, इट शेडो इज बिगर, यकीनी बात है उसका शेडो जो साया है वो बिगर होंगे, बड़ा होंगे। When an object
इज एट ग्रेटर डिस्टेंस। इसी तरह हमने देखा इसको डिस्टेंस ज़्यादा करके, तो हमने देखा फ्रॉम द सोर्स ऑफ लाइट, लाइट का जो जरिया है, इट्स शेडो बिकम्स स्मॉलर, उसका जो शेडो है, साया है, वो क्या होंगे, स्मॉलर होंगे, छोटा होंगे। ठीक, तो ये आपने आंसर लिखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है द मून इज नॉन ल्यूमिनस लाइक आवर अर्थ। तो जो मून है, चांद है, वो नॉन ल्यूमिनस है, मतलब मुनव्वर नहीं है। इसका मतलब क्या है कि अपनी जो रोशनी है ना, वो नहीं है, ये सितारा नहीं है। जबकि हमारे जो अर्थ है, वो आप जानते ही है कि ये क्या है, ये एक सैयारा है, तो जिसका अपना कोई रोशनी नहीं होती, यही है ना। तो ये उन्होंने दिया हुआ है। हाउ डज इट लुक ल्यूमिनस टू अस। तो रात को जब आप देखेंगे तो वो रोशन नज़र आते हैं, उसकी रोशनी आपको नज़र आती है। तो ये किस तरह से नज़र आएंगे, ये आपने बतानी है। ठीक, तो आप देख सकते हैं कि जो चांद है, उसकी जो रोशनी है, वो सूरज से आके फिर रिफ्लेक्ट होके हमारे अर्थ तक पहुंचती है। तो ये जो है ना, इसे रिफ्लेक्ट की वजह से हमें वो रोशन नज़र आते हैं, ना कि वो रोशनी अपनी है। समझ गए। तो इसी को आपने आंसर में लिखना है। तो इसके आंसर में आप लिखेंगे द मून इज नॉन ल्यूमिनियस। तो जो मून है वो नॉन ल्यूमिनियस है, मतलब रोशन नहीं है। लाइक आवर अर्थ, हमारे ज़मीन की तरह वो रोशन नहीं है। बट इट लुक ब्राइटर, लेकिन ये रोशन नज़र आते हैं। बिकॉज ऑफ सनलाइट, क्यों, क्योंकि सनलाइट की वजह से वो रोशन नज़र आती है। जैसे कि ये चांद हो गए, ये जो है ना वो सन हो गए, और ये हमारे अर्थ हो, तो ये यहाँ से आके इसके ऊपर पड़ते हैं, पढ़ने के बाद ये रिफ्लेक्ट होके हमारे अर्थ की तरफ आते हैं। तो हमें यहाँ से ना क्या ये जो रोशनी है वो नज़र आते हैं, ब्राइट नज़र आते हैं, मतलब चांद। समझ गए। तो व्हेन सनलाइट फॉल्स ऑन द अर्थ, तो यहाँ पे अर्थ नहीं होना चाहिए था, समझ गए, यहाँ पे मून होना चाहिए, सॉरी। तो जब सनलाइट जो है ना, वो मून के ऊपर जब पड़ते हैं, चांद के ऊपर, सो द मून रिफ्लेक्ट दिस लाइट, वो क्या करती है, जो मून है वो उस लाइट को रिफ्लेक्ट करती है। दैट मेक्स द मून लुक ब्राइट, तो तब जाके जो मून है वो आपको रोशन नज़र आती है। समझ गए। तो इस तरह से आपको रोशन नज़र आएंगे, नहीं तो उसकी अपनी खुद की जो है रोशनी नहीं है। तो आपने इसी को लिखना है। इसके बाद अगला सवाल देखते हैं। सवाल है आपके पास, फॉर कैन यू बी विनर, क्या आप जीत सकते हैं। वाइल रनिंग, जब आप दौड़ रहे हो, विथ योर शेडो, आपके शेडो के साथ, साय के साथ। तो यकीनन आपका साया हमेशा आपके साथ रहेंगे। आपका साया पीछे हो और आप आगे हो, तो यकीनी बात है आप जब दौड़ना शुरू करेंगे ना, तो आपका साया हमेशा आपके साथ ही रहेंगे, यही है ना। वो कभी भी आपका साया आपसे पीछे, या आप जो है ना आपके साये से बहुत आगे कभी भी नहीं जा सकते। ये आपने याद रखना है, और इसी को लिखना है गिव द रीज़न आल्सो। तो इसी को आपने रीज़न में लिखना है। ठीक, तो लिखते हैं। तो इसके आंसर में आप लिखेंगे नो, कभी भी नहीं। वी कैन नॉट बी द विनर, हम कभी भी नहीं जीत सकते। वाइल रनिंग विथ आवर शेडो, हमारे शेडो के साथ हम मुकाबला करके, यानी दौर में हम कभी भी नहीं जीत सकते। बिकॉज द शेडो ऑफ एनीथिंग, किसी भी चीज़ का अगर आप साया को देखेंगे, क्योंकि जो साया है वो इज़ ऑलवेज अटैच टू इट, उसी के साथ हमेशा चिपके रहेंगे, यही है ना। सिमिलरली, इसी तरह आवर शेडो इज़ आल्सो अटैच टू आवर बॉडी, हमारा साया भी हमारे बॉडी से, हमारे जिस्म के साथ हमेशा अटैच होंगे, इसी से जुड़े हुए होंगे। आवर शेडो विल स्टे विथ अस एज फास्ट एज वी वांट, हमारा जो शेडो है वो हमारे साथ ही रहेंगे, चाहे आप कितना ही तेज़ आप चले या दौड़े। ठीक, तो इसी को आपने आंसर में लिखना है। अगला सवाल देखते हैं। 5 सवाल है आपके पास, व्हेन ए ट्रेन इज मूविंग अवे फ्रॉम यू, तो जब एक ट्रेन जो है ना आपसे दूर जा रही हो, विल द इंटेंसिटी ऑफ इट्स साउंड, क्या उसकी जो शिद्दत है, आवाज़ की जो शिद्दत है, वो इंक्रीज बढ़ जाएंगे या डिक्रीज कम होंगे। तो आप समझ सकते हैं कि अगर एक रेलगाड़ी यहाँ से जा रहे हो और आप यहाँ से दूर जाएंगे ना, तो जो आवाज़ की शिद्दत है वो कम होंगे। जितना आप दूर जाएंगे उतना ही आपको आवाज़ जो है ना कम सुनाई देंगे, और बहुत ज़्यादा दूर जाने के बाद शायद आपको वो आवाज़ सुनाई भी न दे। ठीक, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो इंटेंसिटी है वो डिक्रीज होंगे, इंक्रीज नहीं होंगे। समझ गए। तो आप इसके आंसर में लिखेंगे
तो इसके आंसर में आप लिखेंगे इफ़ वी मूव अवे फ्रॉम द ट्रेन। तो अगर हम ट्रेन से दूर जाएंगे, द डिस्टेंस फ्रॉम द ट्रेन, जो फासला है ट्रेन का, विल इंक्रीज। हम और जो ट्रेन है उसका फासले की बात कर रहा हूँ, ठीक। तो उन दोनों का, हमारा और ट्रेन का फासला यकीनी बात है इंक्रीज होंगे, ज़्यादा होंगे। जब फासला इंक्रीज हो तो आवाज़ की जो शिद्दत है वो डिक्रीज होंगी, समझ गए। इन द सेम वे द इंटेंसिटी ऑफ द साउंड विल डिक्रीज। इसीलिए क्या होंगे, जो शिद्दत है आवाज़ की वो डिक्रीज होंगे, कम होंगे, समझ गए। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में अगर फासला ज़्यादा हो तो आवाज़ की जो शिद्दत है वो कम होंगे, अगर फासला कम हो तो आवाज़ की शिद्दत ज़्यादा होंगी, समझ गए। जिस तरह हमने शेडो में सीखा कि शेडो अगर करीब लाएंगे तो उसका ज़्यादा होंगे, और दूर भेजेंगे तो यकीनी बात है उसके शेडो छोटा होंगे। तो इस तरह से आपने याद रखना है, समझ गए। इसके बाद है आपके पास कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स क्वेश्चंस। इनको भी हम अच्छी तरह से समझने की कोशिश करते हैं। थर्ड है आपके पास कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स क्वेश्चंस। तो तामीरी कुछ सवाल दिया हुआ है, इनको भी समझते हैं। पार्ट 1 है एयर्स आर रेस, कान खड़े होना। इस द फ्रेज एक मुहावरा है इन उर्दू में, ठीक। तो उर्दू में कान खड़े होना एक मुहावरा है। द एयर्स ऑफ सम एनिमल्स, कुछ जानवरों के एयर्स, सच एज हेयर एंड रेथ, जैसे कि आप देख सकते हैं खरगोश है और जो चूहा है, चूहे वगैरह, उनके आर एक्चुअली रेज अप, वाकई में उनके कान खड़े होते हैं। तो व्हेन एंड वाई, कब और क्यों खड़े होते हैं। तो अगर इनके बॉडी को देखेंगे तो कुछ इलाकों में, जैसे कि सहरा में या बहुत ज़्यादा जो गर्म जंगलात वगैरह है, वहाँ पे उसका जो बॉडी टेम्परेचर है ना, वो इसी वजह से कान खड़े करके वो अपनी बॉडी को नॉर्मल रख सकते हैं, ठीक। तो इसी वजह से वो क्या करते हैं, कान खड़े कर देते हैं, ताकि उसका जो बॉडी टेम्परेचर है वो नॉर्मल रहे, वो ठीक रहे, ठीक। वो ये जो कान खड़े करके ना क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा दर्जा हरारत छोड़ देते हैं, फिर वो नॉर्मल रह सकते हैं, ठीक। इसके बाद है टू, वुड एंड चारकोल आर नेचुरली नॉन लेमिनेस ऑब्जेक्ट। तो वो रोशन नहीं है, जो हमने अभी सीखा। तो कुदरती तौर पर ये दोनों चीज़ें ना, यकीनी बात है रोशन नहीं है, उसका कोई अपनी रोशनी नहीं है। कैन दे बी मेड लेमिनेस, क्या इससे रोशन बना सकते हैं, और बना सकते हैं तो किस तरह से। तो आप समझ सकते हैं कि जो लकड़ी और जो दूसरे जो चीज़ें हैं, चारकोल वगैरह, कोयला वगैरह, तो ये चीज़ें हम इनको अगर जलाएंगे ना, हीट देंगे, आग देंगे, तो ये रोशन हो सकते हैं, समझ गए। तो आप यकीनी बात है हीट दे के इनको रोशन बना सकते हैं, लेमिनेस ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगला सवाल है हाउ कैन यू कंपेयर द स्पीड ऑफ लाइट। तो आप स्पीड ऑफ लाइट को किस तरह से कंपेयर करेंगे एंड स्पीड ऑफ साउंड, स्पीड ऑफ साउंड से कमिंग फ्रॉम लाइटनिंग। तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहे हैं कि जो बिजली का कड़कना है ना, उसकी मदद से आप समझ सकते हैं कि जो स्पीड ऑफ लाइट है और स्पीड ऑफ साउंड है, उनको आप किस तरह से कंपेयर करेंगे कि कौन सा वाला तेज़ी के साथ सफ़र करते हैं और कौन सा वाला कम स्पीड है, जिसकी रफ्तार जो है ना, एक जगह से दूसरी जगह जाने का जो रफ्तार है, स्पीड है, वो कम है, और कौन सा वाला ज़्यादा है। तो जब आप इस तरह की जो आवाज़ है वो जब सुनेंगे तो आपको नज़र आएंगे कि जो लाइट है ना वो आपको पहले नज़र आएंगे, और जो आवाज़ है वो आपको बाद आएंगे, यही है ना। तो जो रोशनी की जो रफ्तार है वो आप तक जल्दी पहुंचे हैं, तो इसका मतलब रोशनी की रफ्तार तेज़ है। आवाज़ की रफ्तार जो कि बाद में पहुंचे हैं, तो यकीनी बात है उसकी रफ्तार कम है, तो एक जगह से वहाँ से आप तक पहुंचने में टाइम ज़्यादा लगे होंगे, तो उसकी रफ्तार कम होंगे, समझ गए। तो यही आप समझ सकते हैं। इसके बाद है मार्क, टिक का निशान आपने मार्क कर देना है। फॉर प्लेजेंट साउंड, जो खुशगवार आवाज़ है उनके लिए आपने ये वाला सिंबल या ये मार्क लगा देना है। एंड मार्क क्रॉस फॉर अनप्लेजेंट साउंड, जो नाखुशगवार है, मतलब आपको पसंद नहीं है वो, या आपको शोर लगते हो, जो हमने सीखा था, जो आपको पसंद नहीं हो। इन द गिवन पिक्चर, जो यहाँ पे पिक्चर्स नज़र आ रहे हैं, इनको देख कर यकीनी बात है आप उनकी आवाज़ को समझ सकते हैं। तो उन आवाज़ को जो है ना, आपने अगर खुशगवार है तो सही, अगर खुशगवार नहीं है तो क्रॉस का जो सिंबल है वो लगा देना है, ठीक।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो परिंदा है इसकी आवाज़ तो यकीनन आपको अच्छा ही लगेंगे, है ना, उसकी आवाज़ आपको शोर नहीं लगेंगे। तो इसके ऊपर आपने सही का निशान लगा देना है। ये जो बिजली का कड़कना है यकीनन किसी को भी ये अच्छा नहीं लगेंगे, नाखुशगवार है, तो आपने इसके ऊपर क्रॉस लगा देना है, ठीक। तो यकीनन आपको नज़र आ रहे होंगे, मैं बता रहा हूँ तो आप खुद कर सकते हो। इसके बाद ये जो आला है इसकी आवाज़ तो आपको अच्छा ही लगेंगे, तो इसके ऊपर आपने टिक कर देना है। यहाँ पे ये जो स्पीकर है उसकी जो आवाज़ है वो आपको शायद अच्छा ना लगे, क्योंकि बहुत जब आप इसके करीब जाएँगे तो आपको ये नाखुशगवार नज़र आएँगे, नाखुशगवार फ़ील होंगे, ठीक। तो इसके लिए आपने क्रॉस कर देना है। ये जो यकीनी बात है, ये नात सुना रहे होंगे, कोई नज़्म सुना रहे होंगे, तो ये आपके लिए अच्छा ही लगेंगे। और ये जो आवाज़ है हॉर्न, तो ये भी आपको नाखुशगवार आएँगे, तो इसके नाखुशगवार होंगे, तो इसके लिए आपने क्रॉस कर देना है, ठीक। इसके बाद अगर आपको ये अच्छा लगते हैं तो सही कर लगा दीजिएगा, अगर अच्छा नहीं लगते तो क्रॉस भी आप लगा सकते हैं। इसके बाद है फॉर इन्वेस्टिगेट, तो आपने तहकीक करनी है। हैव यू सीन द एयर्स ऑफ रॉक, लोकस्ट एंड फिश, तो आपने इन तीनों के, मेंढक, टिड्डे और जो मछली है, इनके कान आपने कभी देखे हैं? तो यकीनन आपने नहीं देखे होंगे। हाउ डू दिस एनिमल हेयर साउंड, तो ये जो जानदार है ये किस तरह से आवाज़ सुनते होंगे, ये आपने बतानी है, तहकीक कर देनी है। तो ये जो जानदार है ना, उनके यकीनी बात है कान नहीं होते, मगर उनका जो जिल्द है वो बहुत ज़्यादा हसास होती है, समझ गए। तो जब भी आवाज़ जो है ना बाहर से आए, तो जो पानी की जो लहरें हैं वो उनसे वाइब्रेट होती है और आवाज़ फील होती है, यानी आवाज़ वो महसूस कर सकती है, समझ गए। तो इसका मतलब वाइब्रेट से ही हुआ। इसके बाद है आपके पास, इसके बाद है बाय यूजिंग टॉर्च फाइंड आउट हाउ मच लाइट पास फ्रॉम द ऑब्जेक्ट गिवन बिलो, तो टॉर्च की मदद से आपने देखनी है कि इनमें से जो लाइट है ना वो पास होते हैं कि नहीं। विंडो पेन, तो विंडो जो पेन है, शीशे की जो खिड़की है, क्या वहाँ से जो लाइट है वो गुजरती है? यकीनन कंप्लीटली गुजरती है, पार्शियली गुजरती है, या पास नहीं होती। तो थोड़े से अगर गुजर जाए तो उसके लिए यहाँ पे टिक कर देंगे। अगर मुकम्मल तौर पर वो आगे ट्रांसफ़र कर रही हो, पास हो रही हो, तो उसके लिए यहाँ पे टिक कर देंगे। अगर नहीं तो फिर इसके लिए यहाँ पे टिक कर देंगे, ठीक। तो यकीनी बात है जो शीशा है, विंडो, वो उसके तो आर पार तो कंप्लीटली ट्रांसफ़र करेंगे, तो इसके लिए यहाँ पे टिक कर देंगे। वैक्स पेपर जो है, मोमी का जो कागज़ है, उसको अगर आप देखेंगे तो उसका थोड़ा-सा वो ट्रांसफ़र हो सकते हैं, तो पार्शियली में आपने टिक कर देना है। व्हाइट थिन क्लॉथ, तो जो सफ़ेद कपड़े हैं उससे भी थोड़ी गुज़र सकती है, पूरी तरह से भी नहीं होंगे, या पूरी तरह से डू नॉट पास एट ऑल भी नहीं होंगे, ठीक। तो ये चीज़ आपने याद रखना है। ज्योमेट्री बॉक्स, तो यकीनी बात है ज्योमेट्री बॉक्स आमतौर पर जो आयरन वगैरह प्लास्टिक के बहुत ज़्यादा सख्त जो प्लास्टिक है उनसे बने हुए हैं, तो इसके से नहीं गुजर सकते। काइट पेपर, तो काइट पेपर जो है वहाँ से थोड़ी सी गुजर सकती है, तो आपने यहाँ पे करना है टिक का निशान, इसके सीधा यहाँ पे कर दीजिएगा। टिश्यू पेपर, तो इससे भी थोड़ी सी जो है वो गुजर सकती है। वुडन डोर, तो जो लकड़ी की जो डोर है उससे तो यकीनी बात है आगे नहीं गुजर सकती लाइट। इसके बाद है क्लीन वाटर, साफ़ पानी में से यकीनी बात है साफ़ पानी हो तो लाइट गुजर सकती है। कार्डबोर्ड, तो इससे यकीनी बात है कभी भी नहीं गुजरेंगे कार्डबोर्ड से, ठीक। तो इसके ऊपर आपने टिक कर देना है। अगला है 5 प्रोजेक्ट, तो इसको भी समझते हैं थोड़ा बहुत। में क्या है, पिन होल कैमरा बाय यूजिंग कार्डबोर्ड बॉक्स, तो आपने थोड़ी से छोटा सा एक सुराख बनानी है, एक गत्ता ले सकते हैं आप। वैक्स पेपर और टिश्यू पेपर, ऑब्जर्व द इमेज फॉर्म बाय इट, तो उसका जो इमेज बनेंगे वो किस तरह से बनेंगे। ऑन विच प्रिंसिपल ऑफ लाइट डज इट वर्क, तो किस उसूल के तहत ये काम करते हैं। तो यकीनी बात है हमने देखा कि लाइट स्ट्रेट फॉरवर्ड करते हैं। व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इट इमेज, इसकी क्या खसूसियात है। तो आप देखेंगे जो सुराख यहाँ पे बनाएंगे ना, उसी सुराख का वहाँ पे अक्स बनाएंगे। तो ये आप देखकर प्रैक्टिकली अमली तौर पर करके आप देख सकते हैं। यहाँ पे सुराख बनाएंगे, यहाँ से लाइट गुजारेंगे, तो यकीनी बात है वहाँ पे क्या होंगे ये आप बता सकते हैं, ठीक। इसके बाद है मेक ए सिंपल म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, एक सादा सादा आपने लेने हैं। यूज ए वुडन बोर्ड, आयरन नेल्स, थिन स्टील्स, वाइस एंड डिफरेंट, ये चीज़ें कुछ दिया हुआ है।
On which principle does this instrument work? Observed also the intensity of sound produced by it. तो यहाँ से किस तरह की जो शिद्दत आप पैदा कर सकते हैं वो आपने देखनी है। तो यकीनी बात है जब लकड़ी स्टील वगैरह हो, आयरन वगैरह हो तो उससे शिद्दत ज़्यादा होंगे, और अगर लकड़ी हो तो उसकी कम होंगी। अगर कागज़ हो तो इसके ऊपर जब हम मारेंगे तो यकीनी बात है उसकी शिद्दत कम होंगे। तो इस तरह से आप ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पे हथौड़ी दिया हुआ है, तो इसको अगर आप शीशे के ऊपर मारेंगे तो आवाज़ ज़्यादा होंगी, अगर लकड़ी के ऊपर मारेंगे तो कम आवाज़ होगी, और इस तरह कागज़ के ऊपर मारेंगे तो उससे शिद्दत भी कमी होगी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं अमली तौर पर करके। समझ गए? तो मैं उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अगर आए हैं तो लाइक कीजिएगा। अगले वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ क्लिक करके वो भी देख सकते हैं। अपनी दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।